कायदेशीर अतिक्रमणाला पाठिंबा जिल्हा प्रतिनिधी नितीन सुरवाडे झळगाव बोधवड तालुक्यातील लोणवाडी इथं लोणवाडी ग्रामपंचायतीच्या आशीर्वादाने बेकायदेशीर बांधकाम सुरू केलंय तसेच पोपट केशव देवे यांच्यावर मुंबई ग्रामपंचायत अधिनियम कलम त्रेपन्न नुसार कारवाई करण्यात आली असून तरी देखील दंड आयपीसी कलम चारशे एक्केचाळीस चारशे सत्तेचाळीस दिवाणी प्रक्रिया कारवाई करण्यात यावी तसेच त्यांना नोटीस बजावून कारवाई करण्यात यावी असं देखील बांधकाम सुरू करण्यात आलं आहे संविधानाच्या कलम कायद्याचा भंग केला असून तसेच बोधवड तहसीलदार साहेब महसूल विभाग अधिनियम जमीन दोन ओब्लिक कावी बत्तीस वीस पंचवीस अन्वय अर्ज दाखल केला जिल्हाधिकारी साहेब जळगाव मुख्य कार्यकारी अधिकारी जिल्हा परिषद जळगाव यांना कायद्यानुसार बेकायदेशीर अतिक्रमण बाबतीत लेखी तक्रार केली असून तरी देखील बांधकाम लवकर सुरू केलं आहे या व्यक्तीवर पोपट कैशव देवे लवकरच लवकर ऍक्शन घेऊन कारवाई करण्यात यावी नाल्यात अतिक्रमणामुळे नैसर्गिक आपत्तीमुळे नागरिकांचं मोठ्या प्रमाणात नुकसान होत असून आरोग्यास मोठा धोका निर्माण होतोय पाकव्याप्त काश्मीर पाक कडून हिसकावून घेण्याची हीच वेळ आहे राज्यश्री राजेंद्र नरूका धुळे प्रतिनिधी गोकुळ देवरे भारताचा मुकुटमणी पाकव्याप्त काश्मीर पाक कडून हिसकावून घेण्याची हीच वेळ आहे भारत सरकारनं हे पुण्यकर्म करण्याचं धाडस करावं असा आवाहन रामराज्य मिशनचे राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यश्री राजेंद्र नरुका यांनी केलंय ते बावीस एप्रिल रोजी पाक धारजिण्या आतंकवाद्यांनी काश्मीर मधील पहलगामवर केलेल्या भ्याड या जीव गमावलेल्या भारतीयांप्रती संवेदना व्यक्त करत असताना पाकिस्तानला कायमचा कायमचा रोखोक जबाब द्यायचा असेल कारण परतवे पाकिस्तान ताब्यात असलेले काश्मीर पाकिस्तानच्या ताब्यातून विस्तावून घेणं क्रमप्राप्त आहे आणि ही योग्य वेळ असल्याचं राजेंद्र नरुका यांनी म्हटलंय पहलगाम मधील घटनेची वस्तुस्थिती जाणून घेण्यासाठी राजेंद्र नरुका यांच्या अध्यक्षतेखाली विविध क्षेत्रातील तज्ञांचे एक शिष्टमंडळ प्रत्यक्ष पहलगाम जाऊन आले गेल्या काही वर्षांपासून काश्मीर मध्ये वाढलेली पर्यटकांची संख्या आणि त्या योगे काश्मीरचा होत असलेला सर्वांगीण विकास हा पाकिस्तानला पाहला जात नाही म्हणून विकास कामाला प्रतिसाद

जिसने दाग लगाया हमारे देश की बदनामी हुई पाकिस्तान ने अपना रंग दिखाया वो बेसरन घाटी की तरफ रास्ता जाता है और ये जो हम खड़े हैं हमारे पीछे से बेसरन घाटी की तरफ रास्ता जाता है आप जहां देख रहे हैं ये स्थान वह स्थान है जहां पर खून की होली खेलने की कोशिश की उन आतंकवादियों ने जो नफरती विचारों को लेकर आए थे लेकिन वो कश्मीर को हराने आए थे इस मंशा से आए थे लेकिन वो हरा नहीं पाए क्यों क्योंकि यह व्यवस्था हमारे भारत की जो व्यवस्था है उस व्यवस्था में ऐसे कितने आए न जाने और कितने चले गए लेकिन वो दंड के भागी हैं उनको दंड जरूर मिलना चाहिए मेरे साथ राम राज्य मिशन के अध्यक्ष राजऋषि राजेंद्र सिंह जी नरुका हैं मैं उनसे निवेदन करूंगा कि उनको क्या लगता है और अब हम लोग अभी बेसरन घाटी की तरफ जस्ट पहुंचने वाले हैं बिल्कुल नजदीक ही बेसरन घाटी हमारे पीछे ही है भारत की तरक्की से और भारत की राष्ट्रीय एकता से जलने वाले लोगों ने मंगलवार के दिन हमारी भारत की संतानों के धर्म पूछ, पूछ पूछ पर के गोलियां चलाई हैं मैं उन्हें संदेश देना चाहता हूं कि तुमको पूछने की जरूरत नहीं है ये केसरिया उतरी और केसरिया बाना पहनकर रामराज मिशन यहां खड़ा हुआ है यहां जिसके जस्ट पीछे ही बेसरन घाटी है जहां आज सुनसान हो गई है ये खूबसूरत वादियों में इस बहती जलधारा में उन्होंने रक्त बहाया है और इस रक्त का उन्हें हिसाब देना पड़ेगा इन 26 लोगों की जो जान गई है इसकी कीमत हम सबको इनसे वसूल नहीं होगी और गोर्दन सिंह जी वो कीमत है पाक ऑक्युपाइड कश्मीर जब तक मेरे भारत का हिस्सा नहीं होगा तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे भारत को अब यह मौका मिल गया है पूरी दुनिया में जब पाकिस्तान अलग थलग हो गया है दुनिया की सारी महाशक्ति आज भारत के साथ है दुनिया को यह पता है कि पाकिस्तान ने हमारे कश्मीर पर जो अनाधिकृत कब्जा कुछ पॉलिटिशियन का साथ लेकर के किया था अब वो मौका आ गया है कि पाकिस्तान के उस कब्जे को खाली करा लिया जाए भारत महाशक्ति बन रहा है और भारत की महाशक्ति को दुनिया में पहचान लिया गया है अब इससे ज्यादा उचित मौका नहीं आ सकता कि पाक अधिकृत कश्मीर जो है उस कब्जे से खाली करा लिया जाए और यह कश्मीर जो हमारा मुकुट है हमारा भारत का स्वर्ग है उस स्वर्ग को हमको रक्षा इस हद तक करनी है कि जिस प्रकार से भारत का कोई अंग हमारे लिए जरूरी है उसी प्रकार से पीओ के पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर जो है वह भी हमारे लिए जरूरी है आप क्या सोचते हैं इस संबंध में कि पीओ के तुरंत ले लिया जाए या पहले इनको दंड दे करके और लिया जाए देखिए इनको दंड देने की जिम्मेदारी सुरक्षा फोर्सेज की इंटरनल सिक्योरिटी की है लेकिन पाक अधिकृत कश्मीर जो हमारा हिस्सा है जो महाराजा हरि सिंह जी का कश्मीर है वो हमारा दुखता नासूर है और इन आतंकवादियों की फैक्ट्री है खान है जब तक उस पाक अधिकृत कश्मीर में राजस्थान से पंजाब से उत्तर प्रदेश से महाराष्ट्र से हमारी फोर्सेज तैनात होकर हमारे लोग वहां जब तक नहीं बैठेंगे तब तक यही काम चलता रहेगा और इस जलधारा में रक्त की धारा बहती रहेगी अब यह बस होना चाहिए इसके बाद नहीं और यदि यह काम सरकार ने नहीं किया तो राम राज्य मिशन गांव गांव ढाणी ढाणी जाकर स्वयं अपने हाथ में यह लेगा कि जब तक ये पाक अधिकृत कश्मीर हमको वापस नहीं मिले तब तक ये जो हमारे निर्दोष लोगों की जो हत्या हुई है जो कश्मीर के ऊपर दाग लगाए जो कश्मीरियत के ऊपर मतलब वही कश्मीर जागेगा जो महाराजा हरि सिंह के टाइम थे महाराजा हरि सिंह मेरे ही परिवार के जयपुर से ही वो आए हैं वो भी कसवा है उनके टाइम पर जो कश्मीर हुआ करता था वही कश्मीर फिर से आएगा दुर्दैवत मातेचा यात्रा उत्सव बारा गाडी ओढण्याची प्रथा धुळे प्रतिनिधी गोकुळ देवरे तालुक्यातील वडजाई मातेचा यात्रा उत्सव चार कुळांची कुलदैवत व वडजाई ग्रामस्थांची ग्रामदैवत वडजाई मातेच्या यात्रा उत्सवाला सोमवार दिनांक पाच पासून सुरुवात झाली तत्पूर्वी बारा गाडी ओढण्यासाठी भगत म्हणून निवड करण्यासाठी अक्षय तृतीयाला पूर्वसंध्येला ग्रामस्थांची बैठक घेण्यात आली या बैठकीत मागील शिल्लक पैसे गावकऱ्यांना अल्प दरात अडीअडचणीसाठी दिलेला असतो तो पैसा अक्षयतृतीयेच्या दिवशी गोळा केला जातो गावात देवरे व सूर्यवंशी परिवारांची संख्या मोठी असल्यामुळं बारा गाड्या ओढण्यासाठी भगत म्हणून मान यावर्षी सूर्यवंशी परिवाराकडे आहे यासाठी बैठकीत गिरीश यांची निवड करण्यात आली गावात सध्या यात्रा उत्सवास सुरुवात झाली यात मंदिराला रंगरंगोटी करून विद्युत रोषणाई करण्यात आली मंदिर परिसरासह यात्रा परिसराची स्वच्छता करण्यात येत आहे यात्रा निमित्तानं सकाळी पूजेसह भाविक नवस फेडण्यासाठी उपस्थिती देत असतात सायंकाळी पाच वाजता तगत रावाची मिरवणूक काढण्यात आली तर सायंकाळी साडेसहा वाजता बारा गाड्या ओढण्याचा कार्यक्रम संपन्न झाला यात्रेनिमित्त दोन दिवस मनोरंजन लोकनाट्य कार्यक्रम असून यात्रा उत्सवात व्यापाऱ्यांनी विविध दुकानं थाटली आहेत